सो हेलो एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू द चैनल। तो भाई अपने साथ में देख लो कौन सा फ़ोन है भाई, रेडमी 10A। तो भाई ये जो Xiaomi का फ़ोन है काफ़ी अच्छा फ़ोन है और काफ़ी ज़्यादा बिकने वाला फ़ोन भी होने वाला है। तो बता दे रहा हूँ भाई, ये जो फ़ोन है भाई इस पे एक प्रॉब्लम है भाई, वो है इनकमिंग साउंड की प्रॉब्लम। तो भाई मैं इसे बहुत ही प्यार से मतलब कि रिपेयर करने वाला हूँ भाई। सर्विस सेंटर में भाई मैं कैसे रिपेयर करता हूँ, इसके सबसे फर्स्ट टिप तो मैं यही करता हूँ। तो ये देख लो भाई, कॉल करके दिखा रहा हूँ तो साउंड बिल्कुल ही नहीं आ रही है, एकदम ना के बराबर लो साउंड आ रही है। तो भाई इसको सॉल्व करने के लिए देख लो भाई, मैं एक सूखा रख दे रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं यही करता हूँ। और आपको एक चीज़ बता दे रहा हूँ भाई, ऐसे करने से ना 80% केसेस सॉल्व हो जाते हैं लो इनकमिंग साउंड के। तो एक और ऐसे ट्राई करके देखें। इसके बाद मैं इसको खोल करके रिपेयर करके भी दिखा दूँगा भाई, इसे खोल के कैसे रिपेयर करना है नेक्स्ट वाली वीडियो पे होगा। तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी आकर के मैसेज कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे भी आकर के कुछ भी पूछ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आपका भाई आपको पूरा सपोर्ट करेगा, रिप्लाई करेगा, थोड़ा लेट भी होगा तो। और एक चीज़ बता दे रहा हूँ, ये ट्यूज़र दिख रहा है, ट्यूज़र को आपको बिल्कुल ही फ्रंट वाली एरिया पे हुड़ हाड़ नहीं करना है। ऐसा करने से आपके स्पीकर भी फट सकता है, याद रखिए।